बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। खुशामदीद हमारे चैनल पर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कोफर प्लस सिरप के बारे में, जो खांसी और सर्दी जैसे अलामात के इलाज के लिए इस्तेमाल होता है। अगर आपको मुस्तकिल खांसी हो रही है और आपकी इलाज की तलाश में है तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को आखिर तक देखें ताकि आप कोफर प्लस के बारे में मुकम्मल मालूमात हासिल कर सके। सबसे पहले हम जानेंगे व्यूअर कोफर प्लस सिरप क्या है। एक मुरक्कब दवा है जो खांसी, सीने की जकड़न और गले की खराश जैसे मसाइल के इलाज के लिए इस्तेमाल होती है। ये एंटी टिश्यू और एक्सपेक्टोरल अज़ा पर मुश्तमिल है जो आपके अलामात को कम करने में मदद देती है। थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि कौन सी कंपोजिशन है जो कफ को ख़त्म कर देती है। तो डेक्स्ट्रोमेथार्फेन इसमें शामिल है जो हमारे खांसी को ख़त्म कर देती है। इसके अलावा नाक के सूजन के लिए इसमें फिनाइलिफ्रीन शामिल है और एलर्जी के अलामात जैसे नाक का बहना, इसके लिए क्लोरफेनिरामीन शामिल है। इसके अलावा ये चेंग और आंखों में पानी आने से राहत भी देती है। अब जानेंगे भी और कोफर प्लस सिरप को कैसे इस्तेमाल करें। इसका इस्तेमाल बहुत आसान है। इस कोफर प्लस सिरप के लिए इन हिदायत पर अमल करें। सबसे पहले बोतल को अच्छी तरह खिलाएं ताकि तमाम अज्जा मिक्स हो जाए। फराहम करदा नाप या चम्मच से सही मकदार नापे। सिरप को मुँह से ले जैसा कि आपके डॉक्टर की हिदायत ने बताया हो। आम तौर पर हर 4 से 6 घंटे बाद। खुराक बालिगों के लिए आम खुराक 10 मिलीलीटर है, लेकिन हमेशा अपने डॉक्टर की हिदायत पर अमल करें। बच्चों के लिए खुराक कम होती है और बच्चों की डॉक्टर से मशवरा करना ज़रूरी है। मुकर्ररा खुराक से ज़्यादा इस्तेमाल न करें। अब व्यूअर जानेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में कि इसके मुज़र असरात क्या है जो इस सिरप की वजह से हमारे जिस्म में रूनुमा होते हैं। तो इसमें कुछ साइड इफ़ेक्ट्स ये है जैसे आलूदगी, चक्कर आना, खुश्क मुँह, मैदे की खरागी और आपको कोई संगीन साइड इफ़ेक्ट्स महसूस हो जैसे सांस लेने में मुश्किल या शदीद ग़ुनूदगी, तो फ़ौरन अपने हेल्थ प्रोवाइडर या डॉक्टर से रुजू करें। याद रखिए इस दवा के इस्तेमाल के दौरान अल्कोहल से परहेज़ करें क्योंकि साइड इफ़ेक्ट्स को बढ़ा देता है। यानी इसके साथ अल्कोहल के इस्तेमाल से इस दवा की साइड इफ़ेक्ट्स बढ़ने की चांसेस बहुत ज़्यादा होती है। तो ये थे व्यूअर इसके साइड इफ़ेक्ट्स। आप व्यूअर जानेंगे कि इसके इस्तेमाल किन लोगों में बहुत प्रिकॉशन के साथ करना चाहिए। अगर आप हामिला है या दूध पिला रहे हैं तो इस दवा का इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से मशवरा करें। अगर आपको कोई पहले से मौजूद बीमारी है जैसे हाई ब्लड प्रेशर, शुगर या आंखों की बीमारियां, तो अपने डॉक्टर को ज़रूर बताइए। अगर आप सिर्फ लेने के बाद आलूदगी महसूस करें तो गाड़ी चलाने या मशीनरी चलाने से गुरेज करें क्योंकि इस हालत में आपको नुकसान भी हो सकती है। तो ये था कोफर प्लस सिरप के बारे में मुकम्मल जायज़ा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो उसे लाइक करें और किसी शख्स के साथ शेयर करें जो इस दवा की ज़रूरत जिनको इस दवा की ज़रूरत है। अगर आपके पास कोई सवालात है तो आप कमेंट्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिए ताकि आपको मज़ीद सेहत के मुतालिक वीडियो मिलती रहे। थैंक्स फॉर वाचिंग।